अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज की इस वीडियो में पेनिसिलिन 5 लाख इंजेक्शन के बारे में मुकम्मल मालूमात बताई जाएंगी, जिसमें इसके फ़ायदे, इसके इस्तेमाल का तरीका और इसकी जो मिकदार खुराक है वो बताई जाएगी। और ये भी बताया जाएगा कि इसके जो है फ़ायदे कौन सी बीमारियों में बहुत ज़्यादा होते हैं। कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जिनमें इस टीके के फ़ायदे बहुत कम होते हैं, और कुछ ऐसी भी बीमारियां होती हैं जिनमें इसका इस्तेमाल करना बिल्कुल बेमकसद होता है। तो मुकम्मल मालूमात आपको इस वीडियो में मिलेंगी, वीडियो मुकम्मल देखें। इस टीके के फ़ायदे मैं आपको बता देता हूँ, यानी कि पेनिसिलिन 5 लाख इंजेक्शन जो है इसका इस्तेमाल परिंदों में, कबूतर हों या मुर्गियाँ हों, उनमें छाती का इन्फेक्शन जब हो जाता है, सांस लेने में दुश्वारी होती है, नाक से रेशा आ रहा होता है, और इसके अलावा नज़ला वगैरह का मसला होता है, आपका परिंदा सुस्त हो रहा होता है, बार बार जो है वो आपको नज़र आ रहा होता है कि वो बीमार है। तो उस दौरान आप ये टीका इस्तेमाल करके अपने परिंदे की जो सांस की तकलीफ़ का, जो छाती का इन्फेक्शन है, उसको कंट्रोल कर सकते हैं। अगला जो इसका फ़ायदा है वो ये है कि अगर जॉइंट इन्फेक्शन हो, यानी कि परिंदे आपके जो है लंगड़ा के चलते हैं, लेमनेस आ जाती है, तो उस दौरान क्या होता है कि जोड़ का जो इन्फेक्शन है वो हो जाता है। उस सूरत में भी आप इस टीके का इस्तेमाल करके इन्फेक्शन को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा जो इसका तीसरा फ़ायदा है वो ये है कि अगर आपके परिंदे को डायरिया हो गया है, तो भी आप जो है अपने परिंदे की जो पतली बिट होती है उसका इलाज इस टीके से कर सकते हैं। ये तो थे इसके फ़ायदे। कोराइज़ा बीमारी में भी इसका इस्तेमाल जो है बहुत अच्छा रिज़ल्ट देता है। जब आपके परिंदे की आँख से पानी आना शुरू होता है, आँख के आसपास जो है सुर्ख़ी यानी कि रेडनेस आप महसूस करते हैं, और थोड़ी-सी सूजन शुरू में होती है, बाद में बढ़ जाती है। तो उस दौरान जो है आप इस टीके का इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसका अगला फ़ायदा ये है कि मुर्गों में जब आप लड़ाई करवाते हैं, जो कि नहीं करनी चाहिए, तो उस सूरत में अगर ज़ख़म होते हैं तो उस दौरान भी आप इस टीके का इस्तेमाल करके अपने परिंदे के ज़ख़म भी ठीक कर सकते हैं, या जिल्द में जो है परों के नीचे कोई भी इन्फेक्शन हो जो कि बैक्टीरिया की वजह से हो, उस मकसद में भी आप ये टीके का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल जो है अगर आप विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में करते हैं, यानी कि आप न्यूरोबियान भी लोग करते हैं, जो कि बहुत अच्छा टीका है, वो मिल जाता है वेटनरी मेडिकल स्टोर से आपको। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का टीका मिल जाता है। ये दोनों चीज़ें एक ही होती हैं, यानी कि न्यूरोबियान और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का जो जानवरों का टीका होता है ये सेम होती है। बस फ़र्क ये होता है कि ये इंसानों में इस्तेमाल किया जाता है, वो जानवरों में किया जाता है। आप मिक्स करके इस्तेमाल कर सकते हैं। अब कुछ बीमारियां हैं जिनमें इसका इस्तेमाल जो है कम फ़ायदा देता है, जैसा कि ग्राम नेगेटिव जो बीमारियां होती हैं, उनमें ई कोलाई जो कि जरासीम का नाम होता है, उसमें ये जो है कम फ़ायदा देता है। इसके अलावा साल्मोनेला में भी इसका जो है फ़ायदा कम होता है। तो ये हैं कुछ बीमारियां, जरासीम, जिनमें इसका इस्तेमाल कम फ़ायदा देता है। और किन बीमारियों में ये फ़ायदा नहीं देता बिल्कुल, तो आप फिर भी ये इस्तेमाल करते हैं, वो भी मैं आपको बता दूं। वायरल डिज़ीज़, जो वायरस की वजह से बीमारियां होती हैं, जैसा कि रानीखेत आप कह लें, जिसे एनडी या न्यूकैसल डिज़ीज़ कहते हैं, उसमें इस टीके का इस्तेमाल इलाज के तौर पे तो बिल्कुल ज़ीरो फ़ायदा देता है, कोई फ़ायदा नहीं होता। हाँ, अगर वायरस की वजह से दूसरे इन्फेक्शन हों, जो कि जरासीमी बीमारियां, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन जिसे कहते हैं, तो उससे बचाव के लिए आप ये टीका लगा सकते हैं। क्योंकि बाज़ औक़ात ये होता है कि जब वायरस की वजह से बीमारी होती है तो दूसरी बीमारियां जल्दी से परिंदे को लगती हैं, जिसकी वजह से वो मज़ीद ख़तरे में चला जाता है। इसका इस्तेमाल जो है दूसरे जो बीमारियां लगती हैं रानीखेत की वजह से, तो उसमें आप इस्तेमाल करवा के अपने परिंदे को जो है बचा सकते हैं। इसके जो है मिकदार खुराक ये होती है कि अगर आपके पास, कुछ लोग ये होते हैं कि पूरा टीका लगा देते हैं अपने परिंदे को, नेरोबियान भी मिक्स करके, तो वो उल्टा ये होता है कि उनमें जो है इम्यूनिटी को भी नुकसान होता है, क़ुव्वत मुदाफ़ियत को, जो कि फ़ायदा नहीं है, उल्टा नुकसान है। आप हमेशा जो मिकदार खुराक है जिस्मानी वज़न के हिसाब से ही इस्तेमाल किया करें, इसके फ़ायदे भी मिलते हैं और नुकसान भी नहीं होता मज़ीद। तो अगर आपके पास मुर्गी का वज़न या मुर्गा है, उसका वज़न 2 से 3 किलो है, तो फिर आप आधा टीका जो इसका लगा सकते हैं,
नेरो बयान मिक्स करने के बाद, और आधे से थोड़ा ज़्यादा अगर आप बढ़ा लें तो भी कोई मसला नहीं है। अगर आपके परिंदे का वज़न है आधा किलो, तो आप ये टीका ज़्यादा लगा बैठेंगे तो मज़ीद फ़ायदा के बजाय नुकसान होता है। इसके अलावा जो है इसका तरीका इस्तेमाल ये होता है कि सीने के जो मसल्स होते हैं, जो गोश्त होता है, उनमें आप लगाएँगे, आहिस्ता-आहिस्ता करके लगाएँगे। सुई सीधी ज़्यादा नहीं लगानी है आपने, ताकि ये सीने को पार करके अंदर के जो होते हैं ऑर्गन्स होते हैं वो डैमेज हो जाएँ, वो नहीं करनी आपने। बिल्कुल जितनी सुई अंदर करनी होती है, नीडल अंदर करनी होती है, उस तरीके से आप इस्तेमाल करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है या फिर कोई सवाल आप फिर भी पूछना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर जवाब दूँगा। चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।